ये भाई चिड़िया का घोंसला यहाँ पे रखा है और चिड़िया ने बच्चे दिए हैं। ये देखिए इसमें दिए हैं, ये इसमें दिए हैं। ये देखिए इसको लग रहा है, इसको जो है चेंज करके और कहीं लगाना पड़ेगा वहाँ पे। इसको हमने कल यहाँ पे सरिया गाड़ दी थी ताकि चिड़िया आए और यहाँ पे बैठ जाए। इसको मैं आज और कहीं शिफ्ट कर दूँगा, ये सही जगह पे नहीं लगा है। ये देखिए यहाँ पे लगा है, आज इसको मैं और कहीं शिफ्ट करता हूँ। ये वाली चिड़िया जो है इस चिड़िया को भगा रही है घोंसले से, ये वाली चिड़िया। इसीलिए आज मैं इसका घोंसला ये यहाँ से उतार के इसको वहाँ पे लगाऊंगा। देखते हैं कि ये चिड़िया इसमें बैठती है कि नहीं बैठती है तो इससे बड़ी इस घोंसले से, देखते हैं फिर भी बैठती है कि नहीं बैठती है। बहुत परेशान कर लिया इस चिड़िया को। ये वाला घोंसला Okay.